एफसिन फाइल भाई अभी तक काफ़ी लोगों को पता चल गया, जो लोग सोशल मीडिया यूज़ कर रहे हैं। लेकिन मैं सिर्फ इस चीज़ का इंतजार कर रहा हूँ कि हमारे देश की मीडिया इस न्यूज़ को कवर करेगी, क्योंकि हमारे देश की मीडिया जो है छोटे बात को इतना बड़े में बताती है, लेकिन अगर बड़ी बात है तो उसको कब जाहिर करना है, किस समय जाहिर करना है, ये अभी तक पता नहीं चला है। क्योंकि मैंने अभी तक काफ़ी सारी टीवी, जी टीवी, एनडीटीवी चालू कर चुका है, लेकिन अभी पता नहीं चला है। अभी हमारे देश में काफ़ी ऐसे भी लोग हैं जिनको पता नहीं चला होगा। तो मैं चाहता हूँ कि हमारे टीवी चैनल पे आए, लोगों को पता चले इस चीज़ के बारे में, कौन कौन लोग शामिल है। मैं बता नहीं सकता एज ए इंडियन, और मैं हूँ मुस्लिम भी, तो मैं बताऊँगा। तो प्लीज़ आप इस वीडियो को शेयर करें जितना हो सके, और बताएं कमेंट में कि वीडियो आनी चाहिए या नहीं।